देखिए, एक तो होती है नॉर्मल खांसी, आपके इधर से खांसी होती है, ठीक है। एक आपका सीना दर्द कर रहा है, जिसको कहते हैं कि छाती छील रही है अंदर से, ठीक है। तो वो खांसी रात के वक्त आपने ये करना है कि सिंपल लोहे का जो तवा नहीं होता है वो वाला तवा हो। अच्छा। और आपने बादाम जो है रात से मैंने ये भिगो के रखे हुए हैं बादाम, ठीक है। आपने बिस्मिल्लाह हाथ धुले हुए हैं, ठीक है। ये आपने बादाम ये डाल दिए छिलकों के साथ। ये बादाम ऐसे बनेंगे कि आपकी जो चेस्ट इन्फेक्शन जिसको कहते हैं ना कि छाती के अंदर केरा गिर गिर के और आप जब खांसते हैं तो छाती में दर्द होता है। दुआ मांगते हैं, या अल्लाह खांसी ना आए। अब अगर बच्चा है तो उसको 3, बड़ा है तो उसको 5-7 जितने भी आप दे सकते हैं। मुझे दे दे 5-7। हाँ। आपकी आज पेशेंट मैं ही हूँ, मुझे ही खांसी है, आप कराना है मुझे कराना है। आप देखना अभी जिसको कहते हैं ना इमरजेंसी इलाज। हाँ।